बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारुफ करवा दें। मेरा नाम अरीबा है और ये मेरा फर्स्ट ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट है। फर्स्ट टेस्ट है। अच्छा बेटा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। आप हमें ये बताएं कि कीबोर्ड को किसने इन्वेंट किया है? कीबोर्ड का क्रिस्टोफर लैटिन ने इन्वेंट किया है। शाबाश, वेरी गुड। ठीक है, स्टार्ट कर दें बेटा। ओहो, नहीं, अब रीसेट नहीं करना। आप अब इसे कंप्लीट करें, आखिरी लाइन पे पहुंचे हुए हैं। यस, कंप्लीट तो करें, फिर देखते हैं। आप कंप्लीट तो करें ना, फिर दोबारा रीसेट करवा लेंगे। 26। नहीं सर, एक बार और। चले रीसेट कर लें, अभी वीडियो कंटिन्यू है। ठीक है। हाँ, शाबाश। 53। जी सर। हाँ, वेरी गुड, वेरी गुड। शाबाश बेटा, पहले तो 26 आई। हाँ ठीक है जी, शाबाश। आपका स्कोर चूँकि 50 से ज़्यादा है, तो आपको 25 में से पूरे 25 नंबर दिए जा रहे हैं। शाबाश।